हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने कहा कि रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा ताला किसी बदमज़हब का ना रोज़ा कबूल करता है, ना नमाज, ना ज़कात, ना हज, ना उम्रा, ना जहाद, ना नफल, ना फ़र्ज। बदमज़हब दीन इस्लाम से ऐसे निकल जाता है जैसे गूंदे हुए आटे से बाल निकल जाता है।